व्यूज़, कभी आपने सोचा कि आपको छींकें क्यों आती हैं? इस अमल से हमारे दिमाग और जिस्म पर क्या क्या असरात मरतब होते हैं? आपको छींकों के मतलब कुछ ऐसी कीमती इन्फॉर्मेशन देने जा रहे हैं जिनके बारे यकीनन आप में से बहुत से लोग वाकिफ़ नहीं होंगे। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आप हमारे साथ अपडेट रहें। व्यूज़, जदीद साइंसी तहकीक की रिपोर्ट के मुताबिक जब हमें छींक आती है तो जिस्म से करोड़ों की तादाद में वायरस, बैक्टीरिया नाक के ज़रिए से बाहर निकलते हैं और हमारा जिस्म जरासीम से पाक हो जाता है। सबसे अहम ये कि छींक के ज़रिए हमारे फेफड़ों से भी गिर्द आलूद हवा मुंह और नाक के ज़रिए से पूरी ताकत के साथ बाहर खारिज होती है। यही वजह है कि छींक के बाद हमारी सांस चंद लम्हों के लिए रुक जाती है। और छींक के मतलब दिलचस्प बात यह भी है कि हम सोने के दौरान छींक नहीं मार सकते। मेडिकल साइंस इस बात पर जोर देती है कि अगर आपको छींक आए तो उसे रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप छींक रोकेंगे तो खून और दिमाग की शरियानों पर दबाव बढ़ेगा जो सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। व्यूज़, माहिरीन कहते हैं कि जब एक आम इंसान छींक मारता है तो इसके नाक के ज़रिए 5000 कतरे फ़ी घंटा की रफ्तार से खारिज होते हैं और हवा में 7 से 10 मिनट तक मौजूद रह सकते हैं। इस दौरान वहाँ मौजूद इंसान सांस लेता है तो ये कतरे बज़रिए सांस उस इंसान के जिस्म में दाखिल होकर नज़ले और ज़ुकाम का बायस भी बन सकते हैं। व्यूज़, बरतानिया के प्रिंस चार्ल्स हॉस्पिटल की एक तहकीकाती टीम ने अपनी रिपोर्ट जारी की जिसमें बताया गया था कि छींक या खांसी के ज़रिए खारिज होने वाले वायरस या बैक्टीरिया 12 फुट दूर तक जा सकते हैं, जिससे आम इंसान मुतासर हो सकता है। इसलिए मुनासिब यही है कि छींक या खांसी आने की सूरत में अपने मुंह को ढांप लेना चाहिए। इसी सेंटर में ये अंदाज़ा भी लगाया गया कि छींक या खांसी की सूरत में खारिज होने वाले जरासीम से किस तरह आम लोग मुतासर हो सकते हैं। तहकीक के मुताबिक बीमारी से लड़कर सेहतयाब होने वाले लोग इन जरासीम से ज़्यादा जल्दी मुतासर हो सकते हैं, क्योंकि उनके जिस्म में मौजूद क़ुव्वत मुदाफ़त की फ़ौज कमज़ोर हो चुकी होती है। इसके बरक्स एक आम और सेहतमंद आदमी कम मुतासर हो सकते हैं। व्यूज़, ये थी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपनी मोहब्बत का इज़हार कमेंट्स में करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलें। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।